ये है हुआवे का मॉडल Y7.2 इसकी चार्जिंग बेस का मसला आ रहा था, बार बार जो थी ना वो टूट जाती थी। कस्टमर को लगा के पता कहाँ कहाँ से उन्होंने लगवाई है, उसकी वजह से फिर आज आया हमारे पास। मैंने हम लगा के देते हैं आपको जैनुइन ओरिजिनल तरीके से चार्जिंग बेस कोई भी लगा दो ना तो उसका मसला नहीं होगा, उसका वो जल्दी टूटती नहीं है ना ही ख़राब होती है। जो लगते हैं ना जुगाड़ी काम, मतलब छोटे मॉडल की लगा दी या ऐसे ही जुगाड़ करके आर्टिफिशियल करके लगा दी, इसकी वजह से एक तो मोबाइल की बैटरी जल्दी ख़राब हो जाती है, इसमें वोल्टेज जो है ना ओवर होने की वजह से भी बैटरी ख़राब हो जाती है। इसकी वजह से हमने इसको लगा रहे हैं ओरिजिनल चार्जिंग जो बिल्कुल प्रॉपर काम करेगी, प्रॉपर में है। याद रखा करें किसी भी मॉडल, बड़ा मॉडल है, सैमसंग है, वीवो है, ओप्पो है, तो कोशिश किया करें कि ओरिजिनल उसकी बेस लगाई जाए, वो प्रॉपर में आती है। सिल्वर में आप लगा देते हैं, आप लोग जो भी हैं कस्टमर, तो वो एक तो जल्दी ख़राब हो जाती है, ठीक है। दूसरी बात ये है कि आपकी दुकानदारी पे भी असर पड़ता है। दुकानदार बार बार कस्टमर से कर बताता है यार आपने कौन सी बेस डाल के दी थी, कौन सी नहीं डाली थी, इस वजह से काफ़ी मसाइल जो होते हैं ना वो दुकानदार को झेलने पड़ता है। कोशिश किया करें कि मैंने हीट गन के साथ नहीं लगाई, ये सिर्फ मैंने सोल्डिंग आयरन के साथ ही इसकी जो चार्जिंग बेस है वो लगाई। अभी चेक करते हैं इसको कि प्रॉपर काम कर रही है या नहीं कर रही। जब भी आपने काम कर लेना है इसके बाद इसको अच्छे तरीके से वॉश कर देना, ताकि ये जो साइडों पे ये ग्लू वगैरह होती है ये ना वैसे जो हमने पेस्ट लगाई हुई है इसको ये देखें हमने अच्छे तरीके से साफ कर दिया बिल्कुल, और ये बिल्कुल ही वॉश हो गई है बिल्कुल। ये देखें आपको शायद नज़र आ रही हो, बिल्कुल प्रॉपर काम कर रही है। चेक करते हैं इसको कि काम कर रही है या नहीं काम कर रही है। मैं आपको इसका मुकम्मल रिव्यू दिखा रहा हूँ। हमने चार्जिंग बेस से चेंज किया ना, उसने प्रॉपर काम किया है बिल्कुल, वोल्टेज भी पूरे ले रही है, एम्पेयर भी पूरे ले रही है इसमें, ठीक है। अभी हम आपको दिखाते हैं कि ये देखें, पहले बिल्कुल ही चार्ज नहीं कर रहा था मोबाइल, बिल्कुल ही ये रेड निशान जो आ रहा है ये इसका बैटरी का जो लोगो आता है चार्जिंग का, तो ये वाला बिल्कुल ही नहीं आ रहा था। अब जो आ रहा है बिल्कुल आ रहा है, देखिए आपके सामने है। अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन काम हो गया हमारा, चार्जिंग कर रहा है ये मोबाइल और ये ओरिजिनल लग गई है। इससे कस्टमर को भी फ़ायदा होगा और आपको भी फ़ायदा होगा। जितने भी व्यूवर हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन पे क्लिक कर दें, ताकि तमाम आने वाली वीडियोस मेरे कस्टमर तक बआसानी पहुंच सकें और कुछ ना कुछ जो नए स्टूडेंट हैं, नए काम सीख रहे हैं, कुछ ना कुछ सीखें इससे। ये देखें आप, चार्जिंग निशान आया और 2% से बैटरी जो है ना वो चार्जिंग हो रही है, देख सकते हैं आप लोग। शायद लाइट आ रही है आपको प्रॉपर नज़र नहीं आ रहा, तो